ज़्यादा मेरे पास वक्त नहीं है। मैं अपने मेहमानों के लिए दूसरा वक्त छोड़ना चाहता हूँ, अपनी बात को ख़त्म करना चाहता हूँ। पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया ने मुझे आवाज़ दी ह्यूमन राइट्स के नाम पर। अल्लाह का हुक्म यह है कि नेक कामों में एक दूसरे की मदद करो। हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इंसानी हुकूक की बात की थी। और मेरे भाइयों और मेरे बहनों, हमें किसी से डरने की ज़रूरत नहीं। अल्लाह से अपना रिश्ता मजबूत करो, गुनाहों से दूर रहो, अल्लाह को राज़ी रखो। अल्लाह की मदद आएगी, पर आएगी, ज़रूर आएगी। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ और आप सब लोगों से मैं वही अपील करूँगा कि अपने हक़ के लिए पुरअमन रहकर, कानून के दायरे में रहकर ज़रूर आवाज़ उठानी चाहिए। देखिए, एक बात मैं बताऊँ आपको, अगर हॉस्पिटल में कोई पेशेंट चला जाए, कोई मरीज़ चला जाए, तो हॉस्पिटल में उसको बताना तो पड़ता है ना डॉक्टर को, मेरे यहाँ तकलीफ़ है, यहाँ तकलीफ़ बताना तो पड़ता है ना। अगर वो मरीज़ बताएगा नहीं तो डॉक्टर इलाज कैसे करेगा? हम अपनी आवाज़ उठा रहे हैं ताकि जो जुल्म करने वाले हैं वो समझ जाएं कि हम ये गलत कर रहे हैं। हमें यकीन है कि इंशाअल्लाह भारत में सुधार आएगा, सरकार में सुधार आएगा और हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन, पारसी सब मिलकर, सब हैं भाई भाई। हम इसी जज्बे के साथ भारत को देखना चाहते हैं और यही जज्बा हम चाहते हैं कि भारत में परवान चढ़े। और मैं इन्हीं अल्फाज के साथ आप सब लोगों का एक दफ़ा शुक्रिया अदा करता हूँ। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये थे जनाब डॉक्टर मुफ्ती मुकर्रम अहमद साहब, शाही इमाम मस्जिद फतेहपुरी दिल्ली। इन्होंने हमेशा पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया की आवाज़ पे लबैक कहा है। हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं।